तो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और गाइस अभी का सीन ऐसा है क्योंकि आज हम जा रहे हैं हमारे फार्म हाउस। बहुत गर्मी लग रही है, पहले तो कौन से में बैठ जाते। अभी हम जा रहे हैं हमारे फार्म हाउस। ये देखो, और क्रिकेट खरीदने ले जा रहा है। मैं बस एक छोटी सी प्लास्टिक की बॉल ले जा रहा है। ये पीछे प्लास्टिक का बेल्ट भी नहीं ले जा रहा हूँ मैं। तो अभी का सीन ऐसा ही है गाइस। मेरा दांत टूट गया यहाँ का। एक ये है, एक ये, तो इसलिए तो गाइस ये मेरा विकासन ऐसा है। और अभी हम जा रहे हैं बस से फेम हाउस। कौन सा हाउस? फेम हाउस नहीं, फेम हाउस, फार्म हाउस। मिस्टेक आता, फेम हाउस नहीं। तो अभी हम फार्म हाउस जाते हैं। और आप ये मेरा व्लॉग फुल वॉच करना, दोनों स्किप दिस व्लॉग, मतलब आप स्किप मत करना कि आप जाइए, स्किप मत करना इस व्लॉग को। और मैं बोल रहा था प्लास्टिक की बॉल कौन सी, तो ये है। वहाँ पे मेरा एक प्लास्टिक का बेट है, जेल में डाल दूँगी। ये गाइस मेरा बॉलिंग एक्शन देखो, एक तो ऐसा, एक ऐसा और एक ऐसा। बुमराह कहाँ से है मेरा, और एक ऐसा। और सीएम भैया अभी डेजी को लेने गए हैं नीचे बांधने गए हैं। और ये प्लास्टिक की बॉल एक और थी, पर ये दूसरी वाली है प्लास्टिक की बॉल। मैं अभी जादू दिखाऊं, देखना। ओह तो गाइस अब चलते हैं। तो गाइस अब पापा का चश्मा ढूंढते हैं। पापा का चश्मा, गाइस पापा का चश्मा और यहाँ पे भी नहीं है कमरों में। हाँ डाल। गाइस पापा का चश्मा मैंने देखा था क्या। तो गाइस मैं तो पहुंच गया था मेरे फार्म हाउस में। और अभी मैं यहाँ का देखने जा रहा हूँ नाला। खेत का नाला आया था कल, बहुत पानी गिरा था। ये हमारे खेत का नाला इतना पानी गिरा कि वो हमारा दूसरे खेत है उस वहाँ तक पहुँच गया था नाले का पानी। तो वो देखने चलते हैं। तो चलो भाई देखने चलते हैं नाला। चलो तो चलो भाई, गोल्डी वो बैठी चल जाते हैं। गाइस पहले छोटा ना दादा, पहले ये नाला देखेंगे। तो गाइस अब इधर का छोटा नाला देखेंगे। यहाँ पे आता, उधर ऊंचाई से भी दिखता है और नीचे से भी। तो गाइस यहाँ का नाला देखो कैसा है। ये देखो पानी जा रहा है, इधर भी जा रहा है। वो देखो वहाँ पे नहा था मैं, तो इधर से चल रहा हूँ। ये देखिए कैसा है। यहाँ पे रेतोन भी भराती है। ये देखिए, ये दिख रहा ना।
ये देखो रेत जैसी मिट्टी, ये रेत यहाँ पे छान के भराते हैं और अब उधर चलते हैं। ये देखो यहाँ पे भराती रेत, ये रेत उनके कंकर। ये देखो गाइस यहाँ का नाला, वो कोने में तो और ऊंडा है, वहाँ पे ऊंडा है तो वो कोने में बहुत ऊंडा है, गहरा है, इधर भी गहरा है। ये देखो गाइस देखो यहाँ पे रेती जम गई है। अभी नाला आया था तो यहाँ तक आया था, वो थोड़ा गीला दिखा ना। ये देखो ये कैसी रेती जम गई। मकान बनाने में काम आएगी। गाइस ये रेती जो भी है यह सब मकान बनाने में काम आती है, कहीं कहीं बनाने में काम आती है। ये देखो ये जो बड़े बड़े बीच उन पर रहती वैसी रहती है। ये बहुत स्मूथ रहती है। हाँ ये देखिए ये ऊपर का रास्ता। सो गाइस देखो कितना पानी जमा हो गया कुएं में। ये देखो ऐसा है, ये कुएं की प्लास्टिक हुई थी तो वो मलबा वहाँ पे रखे हैं। और ये सीताफल हम लगे इस पे। ये गाइस इधर के भी सीताफल मैं बताता हूँ। ये देखो गाइस ये अभी इधर का नाला बताता हूँ गाइस मैं। तो गाइस ये देखिए इधर का भी नाला, वो देखो यहाँ का भी ऐसा है। ये देखो तब चलते हैं ऊपर। सो गाइस ये देखिए ये बैलून का बाड़ा था और ये बारिश में टूट गया ऐसा, तो बैलून को यहाँ छाँव में बांधते हैं। ये मेरे बैलून, और वो आंवले का पौधा, आंवले टूटते हैं। आंवले का वृक्ष, ये देखो कितना आंवले लगे ऊपर दिख रहा फल। हाँ लगा इसको नीचे करो। दिख रहा। ये देख। सो गाइस देखो ये हमारे बकरे का हाउस है। ले आजा। ये देखो ये बकरे उनका पूरा हाउस है। अंदर करूँगा मेरा मोबाइल खींच लेंगे वो भी ऐसा भी है। ये देखो ये बकरे हैं, वो बकरा एक उधर है। ये मेरा ट्रैक्टर है, ये भुट्टा है। पास में नाला बह रहा। सो गाइस देखिए ये मेरा कुआं दिख रहा है और उसके पास से नाला, और ये खेत में पानी चले गया था, ये दिख रहा है। ये कुआं भी है, ये कुआं तक पहुंच गया था। और ये देखो यहाँ के सीताफल, ये देखो ये सीताफल उनके झाड़ हैं। और ये एक है ये लकड़ियाँ, ये देखो ये बांस का, इसके स्टंप भी बना लेता मैं अगर क्रिकेट खेलना रहता तो। ये देखो गाइस कितने मोटे मोटे, उधर भी मेरे संतरे के खेत में बांस है। करेला निकला है नया। कहाँ? ये करेला बोलते हैं इसको। गाइस ये करेला निकला है नया नया, देखो वो खाने वाला करेला नहीं, बांस का करेला होता है एक। तो चलो गाइस देखो ये नींबू का पौधा, नींबू का पौधा है। इधर भी है ये हम बड़ा मशीन, यहाँ पे टाइगर बंदा, टाइगर टाइगर गाइस मेरे को देख के कहीं नहीं करता अपना टाइगर। अब हल पर चढ़ते हैं। ट्रैक्टर।
सो गाइस देखिए, मैं मेरी गोल्ड खा रहा था। ये देखिए, ये मेरी गोल्ड, और इसके अंदर 1 किलो का है। तो देखो कैसे आते हैं। ये मेरी गोल्ड, ये देखो। हाउ तो गाइस अब खाता मम्मी है ये। हाउ हाउ हाँ किधर से? पेपर बुरे पेपर। चलते हैं ट्रैक्टर के ऊपर, ट्रैक्टर को स्टार्ट करना है। सो गाइस अब चलते हैं ट्रैक्टर पे और ट्रैक्टर को करना है स्टार्ट। पेट्रोल का हो गया ऑन। दादू ड्राइवर को उधर रखना, या पीछे करके। हाँ। और ये पत्थर के उधर से कर लेना, घुमा लेना। हाँ गाइस, ट्रैक्टर को रिवर्स करते हुए बताऊंगा, पर यहाँ तक निकल जाए फिर आपको बताऊंगा। अभी तो ऑन कर दूं मैं। रुको।
सो गाइस अभी मैंने ट्रैक्टर तो बंद कर दिया है। अब टाइम है पेट्रोल के बंद करने का। सो गाइस अब चलते हैं। गाइस अभी यहाँ पे अटक गए हैं। ये पापा यहाँ से नहीं आ रहे तो धक्का मार। चलो गाइस गाइस देखिए पानी के साथ पानी उठा हुआ है और हवा चल रही है। सुबह आ गया, सुबह सामान ये देखो तो गाइस अभी हम पहुंच गए और यहाँ हल्ला धुल्ला हो गया तेजी का यार। चुप तेजी है तो देखो तेजी का हल्ला धुल्ला चालू हो गया। और ये सीएम भैया कल सिंह